नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट मध्य प्रदेश यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आने वाले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा, कहां पर बारिश होगी, कहां पर मौसम शुष्क बना रहेगा, उसके बारे में आपको सटीक जानकारी देंगे। तो सबसे पहले आप सभी किसान भाइयों से निवेदन है, चैनल पर पहली बार बता रहे हो तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। मध्य प्रदेश की मौसम जानकारी आपको समय पर मिलती रहेगी। सबसे पहले किसान भाइयों बात करें मौसमी सिस्टमों के बारे में, तो फिलहाल मध्य प्रदेश के क्षेत्रों का मौसम शुष्क बना हुआ है और कहीं पर भी कोई मजबूत मौसमी सिस्टम नहीं बना हुआ है। आगामी 48 घंटों के दौरान भी कोई विशेष मौसमी सिस्टम का प्रभाव मध्य प्रदेश के क्षेत्रों पर नहीं दिखेगा और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में भी कुछ गतिविधियां ऐसी ही बनी रहेगी। लेकिन एक सक्रिय WD के कारण मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों पर बारिश का दौर जल्द शुरू होगा, जिसमें कई क्षेत्र होंगे जहां पर बारिश की संभावनाएं बनती हुई देखी जाएगी। मुरैना, भिंड, दतिया, ग्वालियर, शिवपुरी, अशोकनगर, टीकमगढ़, छतरपुर, साथ में जो विदिशा, राजधानी भोपाल, शाजापुर, राजगढ़, देवास, इंदौर, उज्जैन, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, साथ में जो खरगोन, खंडवा, हरदा के आसपास के क्षेत्र, इन सभी इलाकों पर हल्की मध्यम खंड बारिश की संभावनाएं दिसंबर के 22 दिसंबर से लगाकर 31 दिसंबर के बीच में होने की संभावना है और इसके बारे में हम आपको लगातार जानकारी देते रहेंगे। फिलहाल अगले 48 घंटों के दौरान मौसम शुष्क रहेगा, उसके बाद एक सक्रिय WD उत्तर भारत के राज्यों पर आने की संभावनाएं बनी हुई हैं। तो लगातार जुड़े रहो हमारे चैनल के साथ। अभी तक आपको चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल बटन है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको अपडेट रोजाना चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद।